अस्सलामुअलैकुम। आज रात से कल के दौरान पंजाब के अक्सर वस्ती और शुमाली इलाकों में तेज़ से मूसलाधार बारिश और यालाबारी तेज़ हवाओं के सबब खड़ी फसलों को नुकसान पहुंचने का अंदेशा है। गुज़िश्ता रात से आज सुबह तक पंजाब के अक्सर वस्ती और शुमाली इलाकों में दूर दूर तक बारिश रिकॉर्ड की गई। महकमे मौसमियात ने सबसे ज़्यादा बारिश मरी में 40 मिलीमीटर रिकॉर्ड की, जबकि लाहौर के भी अक्सर मकामात पर मूसलाधार बारिश हुई। शादीपुरा के मकाम पर 43 और ताजपुरा के मकाम पर 38 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। इसके अलावा जौहर टाउन, पानी वाला तालाब, गुलशन रावी, समन आबाद, निश्तर टाउन, इन तमाम इलाकों से ही बारिश की इतलात मौसूल हुई। एक वाइड स्प्रेड स्पेल था जो कि पंजाब के अक्सर इलाकों में देखने को मिला, जिसमें लाहौर के भी तमाम इलाके मुस्तफ़ीद हुए। अगर हम बाकी इलाकों की बात करें, जिसमें जोराबाद है उसमें 26 मिलीमीटर, बखर में 25, चकवाल 24 और सरगोदा में BAF के मकाम पर 21 मिलीमीटर, झंग में 20, रावलपिंडी कचहरी के मकाम पर 18। अगर हम बात करें यहाँ पर मियांवाली के इलाकों की तो 18 मिलीमीटर, हाफजाबाद 16, अटक, नूरपुर थल, इस्लामाबाद के इलाकों से भी बारिश की इतलात मौसूल हुई। फैसलाबाद की बात करें तो गुलिस्तान कॉलोनी में सबसे ज़्यादा 31 मिलीमीटर, जबकि वासा हेड ऑफिस में 30 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। इसके अलावा फैसलाबाद में भी ये वाइड स्पेल था। गुजरांवाला, शोरकोट, गुजरात, इसके अलावा सियालकोट के इलाके शामिल हैं। मंडी बहाउद्दीन, उकाड़ा, मंगला, टोबा टेक सिंह, कसूर, सहीवाल, जैलम, शेखुपुरा, बहावलपुर, कोटद्दू, लैया, इन इलाकों से भी बारिश की इतलात मौसूल हुई। नए सिलसिले का अब नए सिस्टम जो है वो बनना शुरू हो चुके हैं। सिलसिले के असरात से आप देख सकते हैं कि कोई सुलेमान पर, यहाँ बलोचिस्तान के इलाकों में बादल मौजूद हैं। यहाँ पर मगरबी पट्टी पर कोई बादल तो गरज चमक के दिखाई नहीं दे रहे, लेकिन अगर हम सैटेलाइट इमेज पर जाएँ तो यहाँ पर पंजाब के अक्सर ये इलाके जो है वो गहरे बादलों की लपेट में आ चुके हैं। तो यहाँ पर खामोश बारिश का सिलसिला शुरू हो चुका होगा। अगर यहाँ पर बारिश, जिसमें लिया के इलाके शामिल हैं, फतेहपुर, भक्खर, तौसा, डेरा गाजी खान के कुछ इलाके शामिल हैं, अगर यहाँ पर बारिश हुई है तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर आगाह कीजिएगा। बाकी मशरक़ी तरफ कहीं हल्के तो कहीं गहरे बादल हमें देखने को मिल रहे हैं, मतलब अब्र आलूद है। आज रात से कल के दौरान पंजाब के तकरीबन वस्ती और शुमाली इलाकों में अक्सर मकामात पर बारिश रिकॉर्ड की जाएगी। इस्लामाबाद और मरी के तमाम इलाकों में बारिश के इम्कान मौजूद हैं। रावलपिंडी, कलर सैदा, कहोटा, बारागोह, टेक्सला, अटक, हजरो हसन अब्दाल, जंड, मियांवाली, कुंदियाँ, कालाबाग, चकड़ाला, इसके अलावा तलागंग, वादी सोन, फतेह जंग, पिंडी, घेब, चकवाल, चावली, उचाली, जैलम, मंगला, पिंड, दादन खान, कंदवाल, भलवाल, खुशाब, नूरपुर थल, हडाली, भक्खर, कलूरकोट, दुलेवाला, मानकीरा, लैया, फतेहपुर, चौक आजम, करोड़, लालीसन, तौसा, ववा, झोंक बोदो, डेरा गाजी खान के इलाके शामिल हैं। झंग, 18, हजारी, सरगोदा, सिलावाली, छोटा साहिवाल, मंडी बहाउद्दीन, गुजरात, खारियां, सियालकोट, नारोवाल, शक्करगढ़, जफरवाल, पसरोर, मुरीद के लाला मूसा, डस्का के इलाके शामिल हैं। वजीराबाद, गुजरांवाला, कामुकी, हाफजाबाद, फैसलाबाद, समंदरी, चिनियोट के इलाके शामिल हैं। शेखुपुरा, लाहौर, इन इलाकों में बारिश के इम्कान मौजूद हैं। गुज़श्ता रात से आज रात कुछ मकामात पर आज रात से कल की निस्बत ज़्यादा बारिश भी हमें यहाँ पर देखने को मिल सकती है। आपने देखा था कि कल रात को बारिश हुई, लेकिन आज दिन में अक्सर मकामात पर मौसम खुश्क रहा। लेकिन ये जो 24 घंटे हैं, इसमें रात में भी बारिश का इम्कान मौजूद है और कल दिन में भी बारिश का इम्कान मौजूद है। बाकी इलाकों की तरफ हैं, जिसमें कोटद्दू के इलाके शामिल हैं। खानेवाल, टोबा टेक सिंह, उकाड़ा, कसूर, पाकपतन, सहीवाल, हड़प्पा, नई वाला, बंगला, चक्की 185, नाइनल, मुल्तान, मुजफ्फरगढ़ के इलाके शामिल हैं। बिहाड़ी, पाकपतन और रोधना के कुछ इलाके, राजनपुर के इन इलाकों में भी चंद एक मकामात पर हमें बारिश देखने को मिल सकती है। बाकी रहीम यार खान, बहावलपुर, बहावल नगर के इलाके शामिल हैं। यहाँ पर लोकल एक्टिविटी पर मुनासिर होगा कि यहाँ पर कितनी हमें बारिश देखने को मिल सकती है। अगर कोई लोकल एक्टिविटी हो जाती है तो यहाँ पर बारिश हो जाएगी चंद एक मकामात पर, नहीं तो यहाँ पर सिस्टम, क्योंकि बादल जो हैं वो जो स्टेयरिंग विंड हैं वो इनको ज़्यादातर बादलों को जो शुमाल की तरफ धकेल कर ले जा रही हैं, इसलिए यहाँ पर जो है वो लोकल एक्टिविटी पर ही मुनहसर है। अगर हम बात करें यहाँ पर आने वाले दिनों के दौरान की, तो अप्रैल के पहले हफ्ते के दौरान, पहले 10 दिनों के दौरान पंजाब के अक्सर मकामात पर बारिश के इम्कान मौजूद हैं। अभी भी पंजाब के जो मगरबी और शुमाली इलाका जाते हैं वस्ती, इन इलाकों में भारी बारिशों का इम्कान दिखाई दे रहा है। इस बारे हम आपको वक्तन फ़वक्तन आगाह करते रहेंगे। यहाँ पर किसान भाइयों को काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है।